एक सबी हैं सही बुखारी में हदीस है हज़रतफ़ तो बिन मालिक वह फरमाते हैं मैं गजब तबूक में नबी करीमिल वसलम के साथ शरीक था आप अंदर ख़ैमे में तशरीफ़ फरमा थे मैं खेमे के बाहर बैठा हुआ था धूप पड़ी तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया फ़रमायान्दर आया मैंने कहा यार यारसोल्ला अंदर आ जाओ अपने फरमाया अंदर आ जाओ मैं हाजिर खिदमत हुआ नबिया करीम सल वस नेरमायामत से पहले छतें रोनुमा होंगी छः अलामतें जाहिर होंगी फिर क़यामत आएगी वह छः बातें शुमार कर लो याद कर लो जब तक वो छः बातें जाहिर न हों कयामत नहीं आ सकती मैंने आज किया यार अल्लाह वो छः बातें कौन सी आपने फरमाया पहली बात वफातों नबी ये कौन सबसे पहली बात तुम्हारे नबी की वफात तुम्हारे नबी का दुनिया से जाना जब तक मैं जिंदा हूँ अल्लाह अमर हजारों साल पर मेरी बढ़ा दे मेरी जिंदगी में क्यामत नहीं आएगी मेरे दुनिया से जाने के बाद क्यामत आएगी हज़रत आउफ बिन मालिक और फरमा थे नबी करीम सल्ल व की जुबान मुबारक से वफा का तस्कर सुना तो फी तू मेरी आँखों से टप टप आंसू बहने लगे और मेरे लिए इस सदमे को बर्दाश्त करना मुश्किल हो गया और मैं गम से निढाट हो गया मेरे आंसू बह रहे थे फजायल रही वसलम यु सब के दो नहीं अगली पाँचें बताने से पहले नबीय करीम वसल्लम देर तक मुझे चुप करवाते रहे खामोश कराते रहे और तसली देते रहे और जब मैं खामोश हो गया आपने फरमाया एक आलामत है और दूसरी अलामत वफ़त होबई तफत होबई तिलमकद बैतुलमकदत उस वक्त बैतु पर रूमी काबिश थे रूमी रूमियों की हुकूमत थी यहूदी भी थे

या खुदी तुम में एक बीमारी फूटेगी जैसे मवेशियों में बकरियों के रेवड़ में एक बीमारी फूटती है तो वो जानवर धड़ धड़ मरने लग जाते हैं धड़ थड़ मरते हैं तेजी से मर जाते हैं ऐसे ही एक बीमारी होगी वो बीमारी ताउन की है जिसमें बड़ी कसरत से अमवात होती है आपने फरमाई तीसरी अलामत है जब तक वो, वो वबा ना फूटे उस वक्त तक उस वक्त तक क़यामत नहीं आएगी और यह अलामत भी तीन दिन में सत्तर हजार जनाजे उठे तीन दिन में सत्तर हजार अमवात हुई तो ये, तो ये अलामत भी जाहिर हो गई फिर आपने फरमाया चौथी

तुम किसी को 100 दिनार दोगे 100 दिनार 100 दिनार ये एक दीनार साढ़े चार माशा सोने का होता है साढ़े चार माशा सोना और सौ सो दिनार साढ़े सैतीस तोला सोना साढ़े सैतीस तोला सोना और इसकी मालियत आज तकरीबन पचहत्तर लाख रुपए बनती है पचहत्तर लाख तो पचहत्तर लाख छोटी रकम है या ज्यादा बड़ी रकम है बड़ी रकम है बहुत बड़ी रकम है आपने फरमाया उस वक्त माली फरावानी का आलम यह होगा के युतर रजु मियाता दीनारें फयजल्ल सखातन कि किसी को तुम 100 दीनार হাদिया दोगे साढ़े 37.5 तोला सोना 75 लाख रुपए उसको হাদिया दोगे वो आगे मुंह बनाएगा गुस्से होगा और नाराज हो जाएगा वो कहेगा तुमने हमें भिखारी समझा हुआ है कितने थोड़े से पैसे दे रहे हो देना है तो सही दो वरना अपने पास रखो इस कदर माली फराबानी होगी उस दौर में फिर आपने फरमाई चौथी अलामत यह अलामत अभी जाहिर नहीं हुई होगी पांचवी अलामत आपने फरमाया العرب दखलत हो एक फितना रोनुमा होगा बहुत खतरनाक फितना पूरी उम्मत उसकी लपेट में आएगी लेकिन खास तौर पर अरब आएंगे अरब उसकी लपेट में ज्यादा आएंगे और अरब तो ऐसे आएंगे आपने फरमाया फला दखालत हो अरब पूरे अरब में आलम अरब में कोई एक कच्चा पक्का घर कोई एक खेमा नहीं बचेगा जिसमें यह फितना दाखिल ना हो हर कच्चे पक्के घर में हर खेमे में वह फितना आखिर होगा अरब सबसे ज्यादा उस फितने से मुतासर होंगे बाकी उम्मत भी होगी अरब खास तौर पर होंगे ये वही फितना है ने फरमाया अरब मिन अरबों के लिए बहुत बड़ी तबाही आने वाली है यह तबाही ज़ाहिरन होगी हकीकत में तो उसको बुलंदियों तक ले जाने वाली होगी इसलिए कि आजमायश आजमायश ईमान के एतबार से आती है

और नबियों के बाद जो अंबिया अलैहिस्सलाम की मुबारक जिंदगी को जितना ज्यादा सीने से लगाए होते हैं और मजबूती से थामे हुए होते हैं उन पर उतनी ही कड़ी आजमाइश होती है यमतल वजुल अला हसब दीनह आदमी पर आजमाइश उसके ईमान के اعتبار से आती है सइन का नफी दीन ही हुन दीन हु कमजोर वही दिन ही मजबूती हो सलाबत हो तो उसकी आजमाइश तो उतनी ही सख्त होती है तो सख्त जो कि अरबों का मकाम सबसे ऊंचा है पूरी उम्मत में सबसे ऊंचा मकाम अरबों का है इसलिए उनकी आजमायश भी आपने फरमाया सख्त होगी वही अरबर और फितने आएंगे अरबों को अपनी लपेट में लेंगे मुश्किलात आएंगी और वो मुश्किलात हुजूर ने फरमाया बिल्कुल करीब ला या बायतुन मिन अल अरब इल्ला हो कोई घर अरबों का नहीं बचेगा जिसमें वो फितना दाखिल न हो और आपने फरमाया छठी अलामत ثم تكون هدنه بینکم وبین फिर तुम्हारे और ईसाइयों के درمیان रومیوں के درمیان صلح हो तुम्हारे और रोमियों के दरमियान सुलह होगी सुलह होगी, और वो सुलह ज्यादा अरसा चलेगी नहीं एक वक्त आएगा वो रोमी वो आहद शिकनी करेंगे कैसे आहद शिकनी करेंगे उसकी तफसील आपने एक और मौके पर बयान फरमाई आपने फरमाया कि रोम सलहन आमीन तुम्हारा के साथ एक माहिदा होगा सुलह होगी और वो कुछ अरसा सुलह अमनो अमान के साथ चलेगी फिर उस सुह के तहत फतम कि तुम और वो रोमी मुल्क मिलकर एक मुशतरका दुश्मन के मुकाबले में तुम जंग करोगे दोनों साथ होगे एक दूसरे के तुम इतिहादी बन जाओगे एक दूसरे के इतिहादी बन जाओगे रोमी तुम्हारे इतिहादी होंगे तुम रोमियों के इतिहादी होगे रोमियों से मुराद ईसाई ईसाई तो फिर तुम दोनों मिलकर अपने एक मुश्तरका दुश्मन के मुकाबले में जाओगे लड़ोगे स्वरूना स्वरूना तुम्हारी बरकत से अल्लाह की मदद आएगी फतह होगी मगर वो फतह तुम्हारी बरकत से होगी गनीमत भी बहुत जमा नहीं होगा, ज्यादा नुकसान भी नहीं होगा। और कामयाबी के झंडे गाड़ कर फतर जिरो ना तुम वापस लौटोगे चलते चलते एक खुला सरसब्जो शादा हिस्सा मैदान आएगा तुम वहाँ पड़ाव करोगे वहाँ उस जगह पर टीले बड़ी मकदार में होंगे रात सुबह होगी तो एक खड़ा होगा ईसाई खड़ा होगा वो सलीब को हाथ में उठाएगा और कहेगा सलीम ये ये फतह सलीब की वजह से हुई है सलीब की वजह से हुई है और मुसलमान को गुस्सा आएगा वो कहेगा इसकी वजह से नहीं आई हमारी वजह से इस्लाम ईमान की वजह से और अल्लाह की मदद और नुसरत के नतीजे में यह फतह हासिल हुई है सलीब की वजह से नहीं हुई और वह मुसलमान उसकी सलीब को पकड़कर जमीन पर पटख कर देकर मारेगा वो टुकड़े टुकड़े हो जाएगी वो इस पर ईसाइयों को गुस्सा आएगा और इधर मुसलमानों को गुस्सा आएगा ईसाई के साथ पीछे ईसाई आकर खड़े होंगे और मुसलमान के साथ दूसरे मुसलमान आकर खड़े होंगे फौरी तौर पर आपस में एक झड़प होगी उस झड़प के नतीजे में कुछ मुसलमान शहीद होंगे अल्लाह ताला शहादत का मर्तबा उनको अता फरमाएंगे और रोमी वो पसपा होंगे और इस मौके पर फयगदरून रोमी आहद शिकनी करेंगे मुआहिदा तोड़ेंगे वापस जाएंगे और एक नई जंग की तैयारी करेंगे फिर आपने फरमाया फयातूनकुम तहत समानीन रायतन फिर अस्सी झंडे उठाकर रोमी आएंगे अस्सी झंडे उठाकर रोमी आएंगे

अल्लाह तबारक बता कई दिन जंग चलेगी फिर बिल आखिर अल्लाह जल जलालू मुसलमानों को फतेह अता फरमाएंगे आपने फरमाया कयामत से पहले पहले ये भी होगा यह कयामत की एक अलामत है कि छह अलामतें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत औफ इब्ने मालिक रज़ी अल्लाहु अन्हु को तबूक में बैठकर अपने